ऑस्ट्रेलिया में पाया जाने वाला एक वृक्षों पर रहने वाला शाकाहारी धानी प्राणी मार्सुपियल है। ये फेस्कोलैक्टिडाई जीव वैज्ञानिक कुल का ये पूर्वी और दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया के तटवर्ती क्षेत्रों में मिलता है, लेकिन 20वीं सदी में दक्षिण ऑस्ट्रेलिया के अधिकतर कोआ मार दिए गए थे, लेकिन फिर इन्हें विक्टोरिया से लाकर यहाँ पुनर्स्थापित कर दिया गया। कोआ प्राणी वृक्षों पर पाया जाने वाला जंगली जानवर है। दिलचस्प बात यह है कि यह जानवर केवल ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, ये प्राणी भालू नहीं है। ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी हिस्से में मौजूद यूकलिप्टस के जंगलों में कोआ मिलता है। इस प्राणी के करीब 2 करोड़ साल पहले के जीवाश्म मिले हैं। ये एक शाकाहारी जंगली प्राणी है। कोआ एक दिन में करीब 1 किलोग्राम तक यूकलिप्टस के पत्तों को खा जाता है। यूकलिप्टस के पत्ते इनका मुख्य और एकमात्र भोजन है। कोआ प्राणी पानी नहीं के बराबर पीता है, क्योंकि पानी की पूर्ति वह पत्तियों की नमी से करता है। इसलिए इस प्राणी को नो ड्रिंक भी कहते हैं।